गाइस मेरे को तो नया स्प्रिंग नहीं मिला, तो इस वीडियो में आप लोगों को जुगाड़ करके ठीक करके दिखाने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं कैसे होगा। गाइस पहले हम लोग को एक कील चाहिए, इसे काट करके लेते हैं। चलिए गाइस हम लोग को नुकीला साइड नहीं चाहिए, तो इसे चलिए वेल्डिंग करके लेते हैं। चलिए गाइस स्टैंड को फिटिंग कर लेते हैं। गाइस पिन में थोड़ा सा वेल्डिंग मारना पड़ेगा। गाइस मार्केट में तो मुझे स्प्रिंग नहीं मिला, तो इसे ही यूज करने वाला हूँ। गाइस आप लोगों को भी इस टाइप से बांध लेना पड़ेगा। गाइस ये भी स्प्रिंग की तरह ही काम कर रहा है, तो चलिए इसे साइकिल में लगा लेते हैं। गाइस वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। गाइस आप लोग देख सकते होंगे ये कितनी अच्छी तरह से काम कर रहा है। गाइस आप लोगों को नया लगाने की जरूरत नहीं है।